गाड़ी खड़े हो खाने से खड़े बार खड़े हो कोनो बात करो वो काट के देखो मैं खाने करना है होई को ना है ना बिल्कुल तो ही बिल्कुल खानो भी भाई हां और तो जाएगा ना हेलमेट है जो रे है बड़ी निकल तेरी तो है मस्त उतरना हाथ को लग जाना था तो मोटर में नहीं करते कांड में लिया तो निकले अरे बहुत स्पीड से आ रही हो तुम ही बने हो बारिश बहुत सारा करती है खाना खड़े हो मैं बात कर बोल रहा